एरोप्लेन के अंदर एयर होस्टेस तो जरूर होती है, लेकिन क्या ये हर वक्त काम करती रहती है या फिर रेस्ट भी करती है? दरअसल ज्यादा देर तक चलने वाले उड़ान के दौरान कैबिन क्रू किसी न किसी टाइम पर ब्रेक लेना पड़ता है। वो हर वक्त काम करती नहीं रह सकती, इसलिए उनके आराम करने के लिए हवाई जहाज में छोटे छोटे कमरे यानी रूम्स बनवाए जाते हैं। जैसे कि लेटेस्ट बोइंग 777 एंड 787 जैसे एरोप्लेन में ये फैसिलिटी अवेलेबल है, लेकिन कैबिन क्रूज टेक ऑफ या लैंडिंग के वक्त इन रूम का यूज नहीं कर सकती। लेकिन जब एरोप्लेन ज्यादा हाइट पर चला जाता है तब ये कैबिन क्रूज इन रूम का इस्तेमाल कर सकते हैं और नॉर्मल पैसेंजर के लिए इन रूम में जाने की परमिशन नहीं होती। और ज्यादा जानकारी के लिए आरओ फैक्ट्स को भी सब्सक्राइब करें।